Raina, Baba used to fight with elephants. Raina, करना पड़ता था. When Baba grew up in Amazon, वहाँ पे एक ही बनाना ट्री होता था. वहाँ पे उनके बनानास के लिए I had to fight with the horde of elephants. There used to be like 50 elements. Don't fight with elephants. Raina, मेरे ट्राइब से सिर्फ मैं ही फाइट कर पाता था. तो I had to do it. एलिफेंट रोएगा, एलिफेंट गिर जाएगा. करना पड़ता था रायना, फॉर सर्वाइवल यू हैड टू डू इट. यू हैड टू फाइट विद एलिफेंट्स. नाउ इट्स योर पेट, इट्स फाइन. यू डोंट फाइट विद एलिफेंट्स. ओके, एलिफेंट को पारू करेंगे. ओके फाइन, एलिफेंट पारू. आई एम वेरी सॉरी व्हाट आई डिड विद योर एंसेस्टर्स. आई एम सॉरी फॉर डाइंग योर हेयर पिंक. रायना, बाबा ने बहुत सारे टेडी बियर्स के साथ भी लड़ाई करी थी. बाबा फॉट विद अ लॉट ऑफ टेडी बियर्स आल्सो. रायना को चाहिए, पर बाबा तो फाइट करते हैं टेडी बियर से, क्योंकि वो सारा हनी खा जाते थे. सो बाबा हैड टू गो, बाबा हैड टू फाइट एंड गेट ऑल द हनी फ्रॉम देम. बाबा ने ले लिया. ओके फाइन. सो अभी अभी हमने वो किया है जिसके बारे में तू जो ट्वीट करने वाला है. थर्ड टाइम आई हैव मेडिटेटेड दिस वीक एंड दिस इज द फर्स्ट टाइम आई हैव मेड इट टू 5 मिनट्स. एंड कैसा लग रहा है आपको? यार इट्स वेरी हार्ड, मतलब टू बी ऑनेस्ट, फॉर द फर्स्ट एटलीस्ट 4 मिनट्स आई वॉज थिंकिंग अबाउट अदर स्टफ. Like I was trying to not think about it, but I was thinking about other stuff. So I do not know how to still my mind, which also, as I know, like I felt it was 5 minutes, but it felt like half an hour. Yeah, of course, because you're focusing so much. But तुम कैसे करते हो? I just try to, whatever I've seen in YouTube videos, they ask you to concentrate on your breathing. But so, you go straight to the breathing. Like you start straight away start focusing on the breathing. I can't focus at all, to be honest. ठीक है, तो मैं तुम्हें बता देती हूँ कैसे मैंने कैसे सीखा था. पहले अपने मतलब what you do is you do a body tour, okay? हाँ, वो मैंने किया हुआ है. वो that also I had done once and I just get lost. And then you float. But तुम writer भी तो ना, तो तुम्हारे पास तो ज़्यादा. It's not like I think about writerly things. But you are a writer because you think about a lot of things. No, but I'm guessing it would eventually work. It will. That your time really slows down and once you open your eyes, things are a little bit brighter. Yeah, it is. Yeah. अब मुझे पता नहीं, because you have closed your eyes and you open it after a long time, उसकी वजह से होता है. Yeah, things are genuinely brighter. But it feels, yeah, the only reason why I'm doing it for the third time this week is that I felt a little bit of difference, but I'm not sure ki wo placebo effect bhi to hota hai. It's okay, tum matlab kar rahe ho, par tumne kiya kyun tha? Because I feel that my focus is zero, so I need to build on that, and everyone is doing it, and everyone is like, pehle to you have a sort of resistance towards it, na, that it's a fad, or ye kya, hum to aise bina uske bhi kar lenge. But maybe there is some merit to it. Because a lot of people who are not like influencers and, you know, important people, and they also do it and they also talk a lot about it. So I'm guessing it works for everyone. And they also ask you, tum nahi karte? As if like it's a, are you serious? No, but it has to work because it works. Itna distraction, itna zyada thoughts ka aise kho jana, I don't think. Your didi also does it, na? So there, it was from there that I initially got influenced from. Yeah. My Achita didi. Haan. Mujhe laga ki, haan yaar, ye toh, these guys are very intelligent and they would not do anything just because it's a fad. Yeah. So let me just. But tumse unse mile bhi nahi ho? I get influenced by people who are happy. If someone is very happy, I get very easily influenced that मुझे इतना खुश रहना है. खुशी के लिए. खुशी के लिए. टाटा साइनिंग ऑफ. मेरा यहाँ सारा तोड़ा था. मेरा यहाँ सब कुछ तोड़ा था. यहाँ सब कुछ था. मेरी सब तेरी जगह. तो मेरा का बिगाड़ेगी तू किसका तो?
यहाँ से सबकी दिन मकर वे अपना घर में बैठा अपना झाड़ू पोछा लगा दू या ब्रशा लगाती है पूरा दिन पेंट कर रही अपना मुंह पर मम्मी ना आ गई आगे आगे डांट में रायना मामू डांट रहे हैं मम्मा को ब्राह्मी से हेलो मिस्टर अंकित एलेक्सा स्टॉप एलेक्सा गुस्सा रेड नहीं हुआ बटन दबाने से हुआ है वो एलेक्सा स्टॉप नॉटी दुर्जॉय नॉटी दुर्जॉय आई एम बाबा ओके Naughty Baba. Alexa, stop. Alexa, no. No, no, Baba, Naughty Baba. Wow. तो कल वीडियो नहीं आया था तो मैं दुर्गा से पूछ रही कब आएगा एपिसोड पर बहुत लोगों का मैसेज आया था एंड बहुत मतलब आप लोग जो भी देखते हो तो उनका सबका मैसेज आया था 10-12 लोगों ने बोल दिया था एटलीस्ट हाँ कि वी आर वेटिंग बट जस्ट टू गिव यू अ परस्पेक्टिव हम लोग इस टाइम पे ये जो बातचीत इसलिए करते हैं क्योंकि दिस इज द फ्री टाइम दिस इज द क्वाइट टाइम इन द हाउस जब कचर पचर नहीं हो रही होती है या किचन में खाना बच्चा रो रहा है या यू नो ऑल दीज थिंग्स नहीं हो रही होती सो दिस बिकम्स इजी फॉर अस टू डू दिस एंड आई एम अ फैन ऑफ आवर वर्क ओनली हां शी वॉचेस इट लाइक सो मेनी टाइम्स एंड शी रीड्स एवरी कमेंट एंड आई ट्राई टू नॉट Like I keep trying to tell her that it just feels very personal actually हाँ. Instagram पे मैं इतना ज़्यादा क्या बोलते हैं इतना ज़्यादा इन्वॉल्व नहीं हूँ अब करंट सिचुएशन में एक्चुअली मैंने जब मैं हॉस्पिटल में थी मैं आइसोलेशन में थी कुछ 8-10 दिन तो उस टाइम पे मैंने फ़ोन बहुत ज़्यादा देखा तो आई वॉज बिकमिंग लाइक अ ट्रोल लाइक अ बैड पर्सन लाइक यू नो एंड आई कुड अंडरस्टैंड शी यूज्ड टू स्क्रॉल थ्रू अ लॉट ऑफ फैशन इन्फ्लुएंसर्स और मुझे फ़ोन करके बुराई करती थी क्यों कर रहे तुम लाइक इट मेक्स नो सेंस एट ऑल एंड आई डोंट लाइक दैट साइड ऑफ मी और लाइक बट जब तुम एकदम क्लोज जगह पे और तुम्हारे को क्योंकि हॉस्पिटल तो बहुत ही डिप्रेसिंग हो सकता है ना हॉस्पिटल का बेड या यू नो द फैक्ट कि तुम्हें है या नहीं है ये तुम अगर कॉन्टेम्पलेट कर रहे हो उस चीज़ में तो वो एक नेगेटिव एक एनर्जी एक बन रहा था तो इसीलिए मैंने अभी तक कुछ शेयर भी नहीं किया बिकॉज आई डोंट रिलेट टू दैट पर्सन जो मैं वहाँ पे थी तो इसलिए थिंग्स हैव गॉटन सो मच वर्स फॉर सो मेनी पीपल या दैट यू कैन नॉट बी लाइक ओ मेरे साथ ऐसे हुआ था बिकॉज यू आर नथिंग लाइक यू नो लाइक आज मेरी एक फ्रेंड है सूजन एंड आई वॉज टॉकिंग टू हर एंड शी टोल्ड मी शी इज स्टेइंग अवे फ्रॉम हर हस्बैंड हस्बैंड्स इन कैनेडा ऐसे मैं आपको ऐसे बता रही हूँ तो सो कोई रिलेशन सो शी सेड लिसन यू नो देर आर सो मेनी प्रॉब्लम्स इन द वर्ल्ड देर इज समबडी सम किसी का वाइफ डाइड एंड द वाइफ इज इन रशिया बट द पर्सन कैन नॉट गो फॉर द लाइफ स्टाइल एनी आई डोंट वॉन्ट टू टॉक अबाउट डिप्रेसिंग थिंग्स बट आई एम जस्ट सेइंग दैट आई बिकेम अ वेरी नेगेटिव पर्सन सो व्हेन आई केम बैक मैंने डिसाइड किया था कि मैं बहुत ज़्यादा ऑब्सेस नहीं करूँगी अपने इंस्टाग्राम पे लोगों से या जनरली उससे तो आई वॉज लाइक इन अ डिफरेंट फेज एंड द बाई चांस दुर्जॉय डिस्कवर्ड यूट्यूब का पैशन अपना जो उसको बहुत पहले से करना था ये कोई मतलब मैंने आई डिड नॉट डिस्कवर इट सो आई वॉन्टेड टू गो ऑन यूट्यूब फॉर अ रियली लॉन्ग टाइम सो 2012-2013 I think 2011 I stumbled on this channel called Vlog Brothers.
सो व्लॉग ब्रदर्स वॉज रन बाय टॉम हैंक, टॉम हैंक्स कह रहा हूँ, आई फॉरगॉट, जॉन ग्रीन एंड हैंक ग्रीन, हाँ तभी वो टॉम हैंक्स था. तो देयर कॉन्सेप्ट वॉज वेरी सिंपल दैट दे विल नॉट टॉक फॉर अ ईयर एंड दे विल जस्ट अपलोड वीडियोज एड्रेस टू द अदर पर्सन. तो ही वॉज अ राइटर एंड आई गॉट सो इन्फ्लुएंस्ड दैट आई थॉट दैट आई वॉन्टेड अ चैनल, आई वॉन्ट अ चैनल टू लाइक दिस. तो मैंने सारा गियर वियर खरीद लिया एंड देन आई सेट इट अप एंड आई रियलाइज दैट मेरे पास कुछ तो मेरे को आई लाइक द इंटेलेक्ट ऑफ द गाय एंड देन आई रियलाइज मेरे पास कुछ वैल्यूएबल है ही नहीं बोलने के लिए. No, तब नहीं जेन्युइनली नहीं था. अभी भी the only thing that's valuable is you in this video. Oh, so cute. No, that's not true. Actually, नहीं तब genuinely, no, it's no. I genuinely feel that I did not have anything to say. There was no wisdom. जो भी wisdom था वो दूसरे लोगों का दिया हुआ था and I would be saying the same things again. So I did not do you that. You underestimated. No, no. And then, no, I know where I stand. तो फिर वो निकल गया and then this entire wave came of vlogging. And then I bought some other gear. And then I discovered that I was too shy for this. Yeah. And then we started, then I started for a bit and then I stopped. And I felt that people are doing such a good job because there was this vlogger called, he's still there, Casey Neistat, who's extremely good at it. Yeah. And Tuja iska bahut bada fan tha. But the problem is that he was so good that he made vlogging almost unreachable. वो इतने ही सही एडिट, सब लोग वो नहीं करते थे उसका कॉपी. यार इट्स यू कांट रियली, इट्स लाइक कॉपिंग अ वेरी गुड फिल्म मेकर. इट्स नॉट रियली कॉपिंग, इट्स व्हेन स्टैंडर्ड्स, नो हां नो नॉट इवन स्टैंडर्ड्स, इट्स जस्ट ही चेंज द स्टाइल सो दैट बिकेम द स्टाइल. सो व्हेन पीपल पुट इन टाइम लैप्सेस एक्सेट्रा, इट्स ऑल हिम, ही स्टार्टेड इट, आई थिंक सो, बाकी लोग बताएंगे. तो हाँ, तो फिर पर हम नहीं देखते ना, केसी नाइस्टेट ने डेली व्लॉगिंग खत्म कर दिया. हाँ, तो हमने डेली व्लॉगिंग से बात करी थी कि वीडियो क्यों नहीं आया था. वीडियो का और कोई रीजन नहीं था, हम वी जस्ट हाँ वी आर बिजी एंड वी आर आल्सो चिलिंग अ लिटिल बिट. या एंड लाइक ऑफ सोशल मीडिया एक्सेप्ट फॉर जेन्युइनली YouTube, because it feels like a very close knit thing. Like it feels like we are having a conversation with you guys. बस तुम थोड़ी सी दूर हो. हाँ, वही जो वैसे 200-250 लोग जो कमेंट करते हैं, लगता है कि हाँ मैं ऐसे जानता हूँ, आई नो दिस पर्सन. और जैसे कोई कोई कॉमन, मुझे अभी स्क्रीन नेम याद नहीं है बिकॉज मेरा इतना क्लियर मेमोरी नहीं है, बट जो लोग करते हैं ना, तो आई ऑल्सो टेल हिम कि आज उसका ये मैसेज आया, सो ही वाज आल्सो लाइक हाँ आई नो, एंड इट्स मोस्टली पॉजिटिव. सो वी ऑल्सो फील दिस कनेक्शन. सो यू नो, इन जनरल बच्चे को पालना इज नॉट ईजी इन टर्म्स ऑफ लाइक द पेरेंटहुड इन जनरल इज वेरी सेलिब्रेटेड थिंग. लाइक यू नो, माँ कितनी दयालु होती है या माँ कितनी गिविंग होती है, इस चीज़ के बारे में हमेशा इतना ज़्यादा बोला जाता है. तो उसकी वजह से देर इज अ प्रेशर ऑफ बींग राइट. लाइक यू नो, यू हैव टू बी एंड यू हैव टू लिव अप टू द पेरेंटहुड दैट यू हैव एक्सपीरियंस्ड. या कि अब like we'll never be the kind of parents that our parents were. No. Itna zyada sacrifice abhi bhi karti hai meri mummy. To abhi bhi matlab apni life abhi bhi chal raha hai, abhi bhi chal raha hai. To ye us level pe pahunchna to is impossible, and us level pe nahi pahunchte to there is a constant sense of oh I failed in this. Yeah, and then you complain to yourself, like you know, you are like, because you're not failing as a parent, and you're not allowed to complain. Like in parents, when parents call each other, they know that raising children is a boring task. क्योंकि अब ये चीज ना, for people, अगर मेरा बच्चा ना होता तो मुझे लगता है ये कैसे बोल सकता है, ये तो इसका बाप है. But children are so repetitive in the things that they do that you do get bored. Yeah. And you do get frustrated also sometimes. कि why are they not listening or responding the way you would want them to? So इसलिए तो हाँ, तो हमारा थोड़ा we struggle with parenting. But anyway, we are just like, you know, we are also changing a lot of things in terms of like, जब मैंने flying शुरू कर दी थी, 6 months की रायना थी and मुझे वापस join करना था because 4.5 months में training मेरा मतलब maternity खत्म and then 6 months में I was already flying. So everybody asked me, who's looking after your child? And then this became like a, because inside अंदर से तुम खुद भी बुरा फील कर रहे हो, given क्योंकि तुम्हें लग रहा है कि
बच्चे को माँ की ज़रूरत है, लाइक यू नो दिस इज़ हाउ वी आर कंडीशन, दिस इज़ हाउ वी थिंक एक्सेट्रा. बट यू नो कि देर आर पीपल हु आर फार मोर एबल देन यू आर, लाइक यू नो बच्चे को केयर की ज़रूरत है. द केयर कैन कम फ्रॉम ईदर वन ऑफ अस, लाइक यू नो लाइक और माई मदर, लाइक फॉर दैट मैटर हु इज़ गोइंग टू डू अ बेटर जॉब. तो ऐसा नहीं कि मम्मी हेल्प करे, बट आई एम जस्ट सेइंग कि दिस केयर इज इम्पॉर्टेंट फ्रॉम वेर एवर, लाइक वेर एवर इट इज कमिंग. तो मैं जाके फ्लाइट पे दूध भी पंप करती थी, तो पीपल यूज्ड टू बी लाइक ओ यू मस्ट बी मिसिंग योर चाइल्ड, एंड आई वाज लाइक यस आई एम, बट डोंट कॉन्स्टेंटली रिमाइंड मी ऑफ दैट. लाइक यू नो आई वॉज वेरी, कैसे बोलते हैं, जस्ट snapping at people who would ask me, and then it started happening a lot on Instagram. आप तो घूम रहे हो और बच्चे का ध्यान कौन रख रहा है. फिर then it changed, the narrative changed, because what was मेरी नौकरी ऐसी कि मैं दो दिन के लिए जाती हूँ, मेरे दो दिन यहाँ पर होते हैं, तो दो दिन के लिए I would not put a lot of videos etc with Raina, which I still don't, and because मुझे वीडियो लेना नहीं आता उसको, और मुझे नजर नहीं आती दोनों, और दुर्जय रोज वीडियो लगाता था, तो फिर वो जल्दी से नैरेटिव चेंज हो गया. तो मैं तो पता याद ही होगा. हाँ, क्योंकि एक तो आई रियलाइज दैट कि अगर वीडियो ले लो ना तो बच्चे कुछ मोमेंट्स ऑफ द डे वो इतने क्यूट होते हैं कि वो इट इज अनबिलीवेबल कि एक टाइम पे इतने इरिटेटिंग, बट उन 10-15 सेकंड या उस 30 सेकंड में इतने ज्यादा क्यूट कि मतलब उतना प्यार तुमने किसी से किया ही नहीं होता. तो तुम्हें लगता है कि इसको मैं कैप्चर कर लूं ताकि ये 15 सेकंड में 20 बारी देखूंगा तो 3 मिनट हो जाएंगे. तो इट्स लाइक दैट, यू नीड, यू वॉन्ट टू कैप्चर इट, एंड वेन यू शेयर इट विद अदर पीपल. आई नो देर इज अ लिटिल बिट ऑफ क्या बोलते हैं, देर क्वेश्चन अराउंड दिस कि बच्चों के वीडियो शेयर करने चाहिए नहीं करने चाहिए, बट वेन आई शेयर इट विद अदर पीपल एंड पीपल से ओ इट्स सच अ क्यूट मोमेंट, आई गो बैक टू दिस मोमेंट, टू दैट मोमेंट, आई रिलीव इट अगेन कि मेरे दिमाग में तो नहीं था ये क्यूट था ना, हाँ देखो ना क्यूट था, बट ओरिजिनली वो मेरे लिए बनाता था वीडियोस एंड देन ही स्टार्टेड अपलोडिंग ऑन इंस्टाग्राम. बट वही उसमें भी नेगेटिविटी आती है ना, तो मेरी लाइक आई डोंट नो हाउ मेनी ऑफ यू हैव सीन इट, बट रैना का एक प्रोफाइल था विच स्टिल हैज लाइक 23,000 फॉलोअर्स. तो मैंने चढ़ाया था, बनाया था, एंड देन अ फ्यू नेगेटिव कमेंट्स केम इन एंड आई स्टॉप्ड पोस्टिंग एनीथिंग. सो दो साल से इट्स जस्ट देयर. इन फैक्ट समबडी मैसेज मी एंड दे सेड डू यू हैव, यू शुड हैव योर डॉटर्स अकाउंट, एंड आई सेड गेस व्हाट, आई हैव वन, आई एम जस्ट नॉट एक्टिव बिकॉज़ या आई जस्ट, मतलब खुद तो हेट, खुद भी हम हेट, हम काफी सेंसिटिव हैं, बट हम लाइक वी टॉक अबाउट इट वेरी ऑफन इज बिकॉज़ like hate या insensitive comments is because just want to understand कि जैसे बहुत सारे लोग ये बोलते हैं कि Instagram पे देख के आपको नहीं लगता था कि आप ऐसे हो, आपको ये 10 मिनट में भी नहीं पता चलेगा कि आप कैसे हो, क्योंकि अंदर से तो आप कितने भी, मतलब आपके बहुत सारे moods हो सकते हैं ना, कि depend करता कि अच्छा है बुरा है ये वो सब, तो वो एक period of time ना वो बहुत खराब चला जाता है नेगेटिविटी बहुत ज़्यादा. और ये मेरे को बहुत लेट रियलाइज हुआ दैट सी अब तुम किसी बहुत बड़े आदमी को देखते हो ना, फॉर से फॉर एग्जांपल मैं टाइगर श्रॉफ का मजाक उड़ाता था एक पॉइंट इन टाइम पे, पर मुझे लगता है कि अगर टाइगर श्रॉफ जिस जो मेरे दिमाग में अब तो बहुत बड़ा है, उसको क्या फ़र्क पड़ता है कि मैं क्या बोल रहा हूँ, कोई मेरा दोस्त क्या बोल रहा है, पर वो अगर वो पढ़ेगा तो उसे बुरा लगेगा ना. हो सकता है, समटाइम्स वी गेट वी वो डिस्टेंस मेक्स यू बी अ लिटिल बिट मोर मीन. Yeah, it should not be. Should not be like that. But coming back to it, when I was in the hospital, I was being mean. Oh my god! I was like such a negative just person. Just dissing on everyone. And I was this Twitter troll. So मैं ना कुछ कुछ अजीब सा करती रहती थी, और मैंने it's not like the whole day used to be like that because वहाँ पे एक window का pan था, तो मैं दोपहर time शाम जब होती थी यहाँ पे Middle East में शाम बहुत beautiful होती because orange color का sun नज़र आता है, वैसे pollution इतना ज़्यादा नहीं है, तो वो दूर तक नज़र आता था, तो I used to sit there and that was a beautiful time. But when अंधेरा होता था then I used to be like oh my god what do I do, and मैं शाम को I will never miss my sleep, but वहाँ पे मैं नहीं सो पाती थी, I had to because मुझे anxiety issues भी हैं, तो इसलिए वो ओवर हाइप था. तो ऐसे कल एंग्जाइटी के बारे में बताऊंगी, क्योंकि थोड़े लोग पूछ रहे थे, इवन दो इट्स नॉट अ नाइस थिंग टू हियर, इस समय अच्छी बातें कर लेते हैं, ये जब खत्म हो जाएगा तब कर लेंगे उसके बारे में. वी वर एट द
So finally I regained the train of thought. We were where YouTube started, and then you started reading the comments. And what happens is that usually the pattern of our videos is that it starts with my voice, because main jaldi uthta hu. So it starts with my voice, and when she's checking the comments, so she goes on the video. तो मेरे को 20 बार ही अपनी आवाज़ सुनने को मिलती है, एंड आई डू नॉट वॉच माई वीडियो इवन वंस बिकॉज आई डू नॉट लाइक माई ओन वॉइस, बिकॉज मेरी 16 साल में जो वॉइस थी मेरी अभी भी वही वॉइस है। हाँ, मैं जब 25 साल का भी हो गया था तो मैं घर का फोन उठाता था तो सब बोलते थे मैडम जी लाइक आई थिंक रायना के भी कुछ दिन बाद मुझसे भारी मेरे से भारी हो जाएगी अच्छा, ज़्यादा पर मुझे अपनी आवाज़ अच्छी लगती है। तुम्हारी आवाज़ तो ठीक है मतलब, हाँ पर आई जस्ट गॉटन यूज टू इट एक्चुअली, शायद अभी वीडियो देख देख के यूज टू हुआ है। इफ यू डू नॉट गेट यूज्ड इट नो वन एल्स विल बिकॉज यू वॉच इट सो मेनी टाइम्स, बट सेंडिंग यू ऑल लव एंड इवन दो इट्स अ वेरी क्लीशे थिंग टू से बट लॉकडाउन थोड़ा बहुत खुल गया है, टेम्पटेशन भी होती है, बट अगर बहुत नेसेसरी नहीं है तो मत जाना। ऐसा नहीं कि तुम, मैं तुम्हारी मम्मी हूँ, मेरी बात मानो। अच्छा, देवा वेटिंग की अवंतिका कब बताएगी कि मत जाना, बट क्यों नहीं मत जाना और घर पे बैठे हो तो अगर देखो अभी तुम सुन रहे हो और तुम्हारे बाद सब्सक्राइब तुम बोलो ना, तुम अच्छा करती हो, प्लीज सब्सक्राइब एंड लाइक भी कर देना। और चलो करो सब्सक्राइब, चलो सब्सक्राइब सब्सक्राइब एंड लाइक कॉमेंट, चलो चलो बाय गुड नाइट बाय बाय। इट्स नॉट ऑफ।